जैसे कि आज मैं आपको कुछ बताने वाली हूँ। ये है मेरे पास वेजिटेबल की बास्केट। इसका ये जो येलो कैप्सिकम है ये बिल्कुल खा लिया, और ये जो ग्रीन कैप्सिकम है ये भी कटा हुआ है, खा लिया। और तो मुझे उसके बाद रेड कैप्सिकम मिला है, वो उसके अंदर कुछ है, दिखाती हूँ निकाल के मैं। देखें, ये है इसके अंदर छोटू मिनी कैप्सिकम, जो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। आप बताइए मैं इन दोनों का क्या करूं? आप ही बताइए मैं क्या करूं इन दोनों का। बताइए आप मुझे समझ नहीं आ रहा है इसके अंदर कैसा है। आप मुझे बताइएगा कमेंट्स में इसके अंदर कैसे हुए। बाय बाय।